इन तीनों ने मिलकर एक हाई सिक्योरिटी वाली ज्वेलरी शॉप से डायमंड को चुरा लिया। लेकिन कैसे? सबसे पहले केविन एक कुरियर वाला बनकर जाता है और बड़ी चालाकी के साथ वहाँ के स्पेशल लॉक की फोटो ले लेता है। अब ये तीनों यहाँ बैठकर प्लान बनाते हैं। अब इनके पास वहाँ का पूरा नक्शा है, इसलिए अब प्लान को एग्जीक्यूट किया जाता है। 10 फ्लोर 252 स्टेप उसे सिर्फ 1 मिनट 10 सेकंड में पूरे करने हैं। 10वें फ्लोर की सीढ़ियों की तरफ न तो कोई लॉक है और न ही कोई हैंडल। उन्होंने हर गार्ड्स को कई बार ऑब्जर्व किया है। यह मोटा आदमी 12 मिनट के लिए अपनी जगह से हटता है, इसलिए इस चोर के पास सिर्फ 12 मिनट है चोरी करने के लिए। सबसे पहले डोर पर एसिड स्प्रे करेंगे, 90 सेकंड में कवर और डोर मेल्ट होने लगेगा। फिर आगे जाकर उसे एक पिन से लॉक खोलना पड़ेगा। उसके पास ये करने के लिए सिर्फ 45 सेकंड है, नहीं तो वो मोटा आदमी उसे देख लेगा। लेकिन जब तक मोटा आदमी उसे देख पाता वो अंदर चला जाता है। अब अलार्म को बाईपास करने के लिए उसके पास सिर्फ 30 सेकंड है। अलार्म में एक G-RON5 मोशन डिटेक्टर सिस्टम लगा हुआ है जो 30 सेकंड के बाद पुलिस और लॉबी गार्ड्स को अलर्ट कर देगा। फिर भी उसने वहाँ से डायमंड चुरा लिए, लेकिन अगले दिन इनके साथ एक प्रॉब्लम हो गई। किसी ने इनका प्लान और डायमंड को इनके घर से चुरा लिया। अब ये पुलिस के पास भी नहीं जा सकते हैं क्योंकि उस प्लान पर इनके फिंगरप्रिंट है, इसलिए अब इन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे।